الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। گرامی قدر سامعین, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ ہمارے ایمان کی بنیاد ہے۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی محفوظ ہے تو مکمل دین محفوظ ہے۔ اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مجروح ہے تو پھر پورے دین کا محفوظ رہنا مشکل ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بھی ہمارا ایمان ہے, پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بھی ہمارا ایمان ہے۔ اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا دفاع کرنا یہ بھی اہل اسلام کے ذمہ فرض ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کا دفاع کرنا بھی اہل اسلام کے ذمہ فرض ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ کا احترام بھی ضروری ہے, جس طرح پیغمبر پر ایمان لانا ضروری ہے۔ اور اگر کوئی شخص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک اور مقدس ذات گرامی کی توہین کرے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے بارے میں نزیبہ کلمات کہے, تو ایسے شخص کو دنیا میں زندہ رہنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ اس پر قرآن کریم بھی گواہ ہے اور احادیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی گواہ ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک دور کے وہ واقعات کہ جن پہ پیغمبر کی مہر موجود ہے, وہ واقعات بھی گواہ ہیں۔ ہم ادلہ شرعیہ کی روشنی میں بغیر کسی جذباتی پن کے بڑی قوت دلیل کے ساتھ یہ بات کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے بارے میں نازیبہ کلمات کہنے والا شخص دائرہ اسلام سے خارج ہے, اور ایسے شخص کو اس کرۂ عرض پہ جینے کا کوئی حق حاصل نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے میں آج آپ حضرات کی خدمت میں اس نشست میں پیش کروں گا۔ نمبر ایک, یہ حدیث مبارک جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں, یہ سنن ابی داود باب الحکم فی من سب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, جلد نمبر 4, صفحہ نمبر 226, السنن الکبریٰ للبیہقی باب استباحۃ قتل من سبہ او ہجاہ امرأۃ کان او رجلا, جلد 7, صفحہ نمبر 60, کنز العمال باب الدیات, جلد نمبر 15, صفحہ نمبر 121, معرفت السنن والآثار للبیہقی جلد 13, صفحہ نمبر 380۔ ان کتب کے میں اور ان کتب کے علاوہ دیگر کتب احادیث میں روایت موجود ہے۔ انا علی رضی اللہ تعالی عنہ ان یہودیت کانت تشتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم وتقع فیہ فخنقہا رجل حتی ماتت فابتل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دمہا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ ارشاد فرماتے ہیں, ایک یہودی عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس کے بارے میں نزیبہ کلمات کہتی تھی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر طعن و تشنیع کرتی تھی۔ ایک شخص نے اس عورت کو قتل کر دیا, فابتل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دمہا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قاتل سے نہ تو قصاص کا مطالبہ فرمایا, نہ ہی اس قاتل کو دیت دینے کا حکم فرمایا, بلکہ اس عورت کے خون کو رائیگاں قرار دیا۔ اس حدیث مبارک سے واضح طور پر محسوس ہوتا ہے کہ صرف مرد ہی نہیں اگر عورت بھی ہو
और पैगंबर की ज़ात के बारे में गुस्ताखी करे तो इसको ज़िंदा रहने का कोई हक हासिल नहीं, और ऐसे शातम रसूल, गुस्ताख़ रसूल और नबुव्वत की नामूस पे हमला करने वाले शख्स को इस दुनिया फ़ानी से ख़त्म कर देना चाहिए। हदीस नंबर 2, यह हदीस मुबारक जो मैं आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ, यह हदीस मुबारक मौजमुल कबीर, मौजम कबीर लिल इमाम तिबरानी, जिल्द नंबर 11, सफ़ा नंबर 315, सुनन अबी दाऊद, जिल्द 4, सफ़ा 226, सुनन दार कुतनी, किताबुल हुदूद वद्दियात, जिल्द नंबर 13, सफ़ा नंबर 112, मुस्तदरक हाकिम, जिल्द नंबर 4, सफ़ा नंबर 394, अस्सुनन कुबरा लिल बैहकी, जिल्द 7, सफ़ा 60 पर रिवायत मौजूद है। अन इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा أن عاما كانت له أم ولد تشتم النبي صلى الله عليه وسلم وتقع فيه। ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں ایک نبی نے شخص کی باندھی تھی جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر سب و شتم کرتی، فینہاها فلا تنتہی، اس نبی نے شخص نے اس کو منع کیا مگر وہ باز نہ آئی، ویزجرها فلا تنزجر، اس کو باز کرتا رہا مگر وہ اپنی ان حرکتوں سے باز نہ آئی، فَلَمَّا كَانَتْ ذَاتَ لَيْلَةٍ جَعَلَتْ تَقَعُ فِي النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم وَتَشْتِمُهُ، ایک رات اس عورت نے دوبارہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی، فَأَخَذَ الْمِغْوَلَ فَوَضَعَهُ فِي بَطْنِهَا وَاتَّكَى عَلَيْهَا فَقَتَلَهَا، اس شخص نے کدال کو لیا، عورت کے پیٹ پہ رکھا اور اس کو اس قدر دبایا کہ وہ عورت اس کی وجہ سے قتل ہو گئی، فَلَمَّا أَصْبَحَ ذُكِرَ لِلنَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم، صبح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب اس واقعے کا تذکرہ ہوا، فجمع الناس، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو جمع فرمایا اور ارشاد فرمایا، انشد اللہ رجلا فعل ما فعل لی علیہ حق الا قام، رات کو جس شخص نے یہ کام کیا ہے اس شخص کو چاہیے کہ کھڑا ہو اور بتائیے یہ کون ہے، فقام الاعمى، نبینا شخص کھڑا ہوا اور اس نے کہا، نبینا شخص کھڑا ہوا، یتخط الناس وهو يتدلدل حتى قعد بين يدي النبي صلی اللہ علیہ وسلم، وہ لوگوں کے درمیان سے گزرتا ہوا اور کانپتا ہوا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اب اس کے ذہن میں یہ تھا کہ شاید کوئی میں نے غلط کام کیا ہو کہ جس پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ڈانٹنا چاہ رہے ہیں، اس لیے وہ بارگاہ نبوت کے فیصلے کا منتظر تھا اور ڈر رہا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نبین شخص نے عرض کیا، انا صاحبہا، اللہ کے پیغمبر میں شوہر ہوں اور وہ عورت میری بیوی ہے، وہ عورت میری بیوی تھی، کانت تشتمک وتقع فیک، اس نے آپ کی ذات کے بارے میں نزیبہ کلمات کہے، فانہاها فلا تنتہی وازجرها فلا تنزجر، میں نے اس کو منع کیا مگر وہ باز نہیں آئی، ولی منہا ابنان مثل اللؤلؤتین، اللہ کے پیغمبر اسی عورت سے میرے نہایت دو خوبصورت بیٹے بھی ہیں، وکانت بی رفیقتن، اور یہ عورت وہ تھی کہ جو مجھ سے شفقت اور محبت کا معاملہ کرتی، میری خیر خواہ بھی تھی، فلما کان البارحۃ گزشتہ سب جعلت تشتمک وتقع فیک، اس نے آپ پہ جب سب و شتم کیا، فاخذت المغول فوضعته فی بطنها واتکات علیہ حتی قتلتها، تو اے اللہ کے پیغمبر، میں نے کدال سے اس عورت کے پیٹ میں کدال رکھا اور اس قدر دبایا کہ وہ عورت قتل ہو گئی، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، الا اشہدوا ان دمها حدر، تم سب گواہ بن جاؤ کہ اس عورت کا خون معاف ہے، اور یہ نبینا شخص صرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب پیش ہوا تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ یہ فرما رہے ہیں، ان دمها حدر، یہ نبینا شخص عتاب کا مستحق نہیں بلکہ اس نے جو کام کیا وہ بہت اچھا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے خون کو رائیگاں قرار دینا اس بات کی دلیل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ سب و شتم کرنے والے شخص کی سزا قتل ہے۔ گرامی قدر سامعین، آپ اندازہ فرمائیں کہ ایک وہ شخص جو نبینا بھی ہو اور اس کی بیوی سے اس کی اولاد بھی ہو اور بیوی اس کی خیرخواہ بھی ہو، لیکن اس شخص کے ایمان کا تقاضا جو تھا، اس نے اپنے ایمان کے مطابق فیصلہ کیا
और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी पर होने वाली सब्बो शितम को कतल बर्दाश्त नहीं किया, बल्कि उस औरत को दुनिया फ़ानी से फारिग कर दिया। हम इस हदीस की बुनियाद पर भी ये बात समझते हैं कि जो शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तोहीन करे, ऐसा शख्स मुस्तहिक कतल, ऐसा शख्स मुस्तहिक कतल है, और ऐसे शख्स को दुनिया में रहने का कोई हक हासिल नहीं। हदीस नंबर 3। यह हदीस मुबारक जो मैं आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ, सही बुखारी, बाब कत्ल काब इब्न अल अशरफ, जिल्द 5 सफ़ा 90, सही मुस्लिम, जिल्द 3 सफ़ा 425, अस्सनुल कुबरा लिल बैहकी, जिल्द 7 सफ़ा 40, सुनन अबी दाऊद, जिल्द 4 सफ़ा 42, मुसनदुल हुमैदी, जिल्द 2 सफ़ा 526 पर मौजूद है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन लिकाब इब्न अल अशरफ फ़इन्नहु क़द आज़ अल्लाह व रसूलहु। काब बिन अशरफ यहूदी ने अल्लाह और अल्लाह के पैगम्बर को तकलीफ़ दी है, इसको कौन कत्ल करेगा। हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा रज़ी अल्लाह अन्हु खड़े हुए और अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, अगर आप पसंद फरमाएं तो मैं कत्ल करूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त मरहमत फरमाई। हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, मुमकिन है उस शख्स की जान तक पहुंचने के लिए मुझे कुछ आपकी शान के बारे में ऐसे कलिमात कहने पड़े कि जो मुनासिब ना हो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी भी इजाज़त दी। मोहम्मद बिन मसलमा काब बिन अशरफ के पास गए और इससे जाकर ये बात कही कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मदीना में तशरीफ़ लाए हैं, हमसे सदका लेते हैं जिसकी वजह से हमें काफ़ी मुशक्क़त होती है। तो काब बिन अशरफ के दिल की आवाज़ थी कि कोई शख्स नबुव्वत के बारे में ऐसी ज़बान इस्तेमाल करे कि जिससे बज़ाहत नबी पाक सल्लम की ज़ात अक़दस के ख़िलाफ़ प्रोपोगंडे का मौका इसको मिले। काब बिन अशरफ ने कहा, मैं तो तुम्हें पहले कह रहा था कि यह तुम्हारा पैगम्बर तुम्हें मुशक्क़त में डालेगा। खैर, मोहम्मद बिन मसलमा रज़ी अल्लाह अन्हु ने उससे कहा कि हम चाहते हैं तुम हमें कुछ उससे बतौर कर्ज़ के चीज़ें, बतौर कर्ज़ से उसे गंदम वगैरह मांगी, गल्ले का मुतालबा किया। तो काब बिन अशरफ यहूदी ने कहा, मैं देता हूँ इस शर्त पे कि मुझे तुम मेरे पास कौन सी चीज़ गिरवी रखोगे। हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा ने फरमाया कि जो तुम चाहो हम रख देंगे। तो काब बिन अशरफ ने कहा कि तुम अपनी बीवियाँ मेरे पास गिरवी रखो। हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा ने फरमाया कि तुम मदीना मुनव्वरा के खूबसूरत आदमी हो, औरतें ऐसे शख्स के पास गिरवी कैसे रखी जा सकती हैं। काब बिन अशरफ ने कहा, अपनी औलाद रख दो। फरमाया, कल लोग हमारी औलाद को ताना देंगे कि तुम्हारे बाप ने थोड़ी सी गंदम के अवस तुम्हें रहन रखवा दिया था। काब बिन अशरफ ने कहा, फिर हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि हम तुम्हारे पास गिरवी असलिया रखते हैं। उसने कहा, जी आप असलिया रखो, ये हीला क्यों इस्तेमाल किया। आखिर काब बिन अशरफ के किले तक असलिया लेकर जाना एक मुस्तकिल मसला था। हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा रज़ी अल्लाह अन्हु ने ऐसी बेहतरीन तदबीर इख्तियार फरमाई कि जिसकी वजह से उसके किले और घर तक ये असलिया ले जाना बहुत आसान हुआ। हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने साथ हारिस को लिया, अबू अब्स बिन हबर को लिया, अब्बाद बिन बिशर को लिया, इन तीनों को लेकर पहुँचे। दरवाजे पर दस्तक दी, काब बिन अशरफ बाहर आया। हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा रज़ी अल्लाह अन्हु ने तारीफ़ी जुमला कहा कि तुमसे खुशबू बहुत ज़्यादा आ रही है। उसने कहा कि मेरे पास फलां औरत है जो हर वक्त मुअत्तर रहती है, तो उसकी वजह से मेरे जिस्म से खुशबू आती है। हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि इजाज़त दो तो मैं तुम्हारा सर सूंघ लूँ। काब बिन अशरफ ने अपना सर आगे पेश किया, हज़रत ने सर सूंघा और अपने साथ जाने वाले हजरात से कहा, पहले से बता दिया कि जब मैं उसके सर को काबू करूँ तो तुम उसका काम तमाम कर देना। हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि मेरा जी चाहता है तुम्हारा सर एक बार और सूंघो। काब बिन अशरफ को उसके सर को पकड़ा उसके बालों से और अपने साथी को इशारा किया, उसने पल झपकने में काब बिन अशरफ का काम तमाम कर दिया। अब इस काब बिन अशरफ को कत्ल क्यों किया गया? मुमकिन है कोई शख्स जैसे जावेद गामदी ने इस वक्त दुनिया में डंडोरा पीटा है कि काब बिन अशरफ इसलिए कत्ल नहीं किया था कि नबी करीम सल्लम की गुस्ताखी करता था, बल्कि उसकी और वजह थी। मैं इसके लिए वजाहत अर्ज़ करूँगा। इमाम खताबी ने मालिम सुनन जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 217 पर नकल किया। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु इरशाद फरमाते हैं, काब बिन अशरफ का नबी पाक सल्लम से मुआहदा भी था कि मैं आपके खिलाफ जंग भी नहीं करूँगा।
और आपके खिलाफ किसी का मैं इमदाद और तावन भी नहीं करूँगा। खैर, इस काबिल अशरफ ने इस मादे को भी तोड़ा। ये एक अलग हकीकत है। मक्का मुकरमा गया, कुरैश से रबता भी किया, ये उसका मुस्तकिल जुर्म था। लेकिन यही काबिल अशरफ मदीना मुनव्वरा में आके नबी करीम सल्लम की ज़ात गिरामी के बारे में उसने ऐसे अशार के जो पैगम्बर की शान के लायक नहीं थे। हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक इसके अशार पहुँचे तो फिर पैगम्बर ने फरमाया, काबिल अशरफ यहूदी को कत्ल कौन करेगा। तो ये हदीस मुबारक इस बात पर गवाह है कि काबिल अशरफ जैसा वो शख्स जो मदीना मुनव्वरा का सरदारों में से एक सरदार शुमार होता था, अगर उसने भी पैगंबर की इहानत का जुर्म किया है तो उसको भी ज़िंदा रहने का हक़ नहीं दिया गया। और ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जानसार को भेजकर काब बिन अशरफ का काम तमाम कराया है। यह हदीस मुबारक भी इस बात पे गवाह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तोहीन करने वाले शख्स को इस कुरे अर्श पर ज़िंदा रहने का कोई हक हासिल नहीं। हदीस नंबर 4, यह हदीस मुबारक जो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, यह हदीस मुबारक अलकामिल इब्न अदी जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 2156, कंजुल उमाल जिल्द नंबर 12 सफ़ा नंबर 429, इब्न असाकिर जिल्द नंबर 51 सफ़ा नंबर 224 में ये रवायत मौजूद है और दीगर कुतुब हदीस के अंदर भी ये रवायत मौजूद है। हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा इरशाद फरमाते हैं, हजत इमरातुन मिन खतमता अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक औरत जो कबीले खतमा से ताल्लुक़ रखती थी, इसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में नज़ेबा कलिमात कहे। फ़क़ाला मन ली बेहा, रसूल अकरम सल्लल्लाहु फरमाया कि कौन शख्स इसको कत्ल करेगा, कौन शख्स इसकी जान लेगा। फ़क़ाम रजुलुन मिन कौमिहा, इस औरत ही की कौम में से एक शख्स खड़ा हुआ और उस एक शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह आना, अल्लाह के पैगम्बर, इसका काम मैं तमाम कर दूँगा। फना हाजा, वो शख्स उठा, फ़क़तलहा, इसको कत्ल कर दिया। फ़ुख़बिरन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब इसके कत्ल होने की तला अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई तो हुज़ूर ने फरमाया, ला यंततहु फीहा अनजान, ये ऐसा अहम और ऐसा सही वक़ूआ है कि इसमें दो सींगों वाले बकरे भी इख्तलाफ नहीं कर सकते, दो सींगों वाले बकरे आपस में सींग नहीं लड़ा सकते। यानी इस मसले पर इंसानों ने कुजा इख्तलाफ करना है, दो बकरे भी इस पर इख्तलाफ नहीं कर सकते। वाकया बजा है, मैं गिरामी कदर सामीन नबुव्वत के इन अल्फाज की रोशनी में अर्ज़ करूँगा कि जावेद गामदी जैसा शख्स जो ख़ुद को साहिब इल्म समझता है, रसूल अकरम सल्लम अगर इन अल्फाज पे गौर फरमाएं, पैगम्बर तो ये फरमा रहे हैं कि इस शातम रसूल को कत्ल करना इस कदर सही काम है कि इस पर दो बकरे भी सींग नहीं लड़ा सकते, यानी जानवर भी इख्तलाफ नहीं करेंगे। तो जो शख्स इस मसले पे पैगंबर के फैसलों से इख्तलाफ करे, अगर इसको जानवर से बदतर करार दिया जाए तो मैं समझता हूँ कोई बेजा बात नहीं होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अल्फाज नबुव्वत समझने की तौफीक अता फरमाए। इसी तरह हदीस नंबर 5 जिसमें शातम रसूल के कत्ल का वाकया है, ये हदीस मुबारक अत-तहरीर व तनवीर लताहिर इब्न आशूर जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 263, असीरतुल हल्बिया जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 146, सीरत इब्न हिशाम जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 636, अलवाकदी फिल मगाजी जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 174, अलबिदाया बन निहाया जिल्द नंबर 5 सफ़ा 240, अत-तबक़ातुल कुबरा इब्न साद जिल्द 2 सफ़ा 28 पर मौजूद है। इन कुतुब में अल्फाज जो दर्ज हैं, वमिनल मुनाफिकीन अबू आफ़, मदीना मुनव्वरा में एक शख्स मुनाफिक अबू आफ़ था जो अमर इब्न औफ़ की औलाद से ताल्लुक़ रखता था। ज़हरा निफ़ाक़ हुई न क़त्ल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल हारिस बिन सुवैद अस-सामित, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हारिस बिन सुवैद अस-सामित को कत्ल करवाया तो उस शख्स इसका निफाक खुला। निफाक कैसे खुला? वक़ाल शेरन युअर्रिज़ु बिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रसूल अकरम सल्लम की ज़ात गिरामी के बारे में इशारतन हमले करता था। वक़द अमर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बे कत्ल अबी अफ़किन फ़क़तलहु सालिम इब्न उमैर, रसूल अकरम सल्लम ने इस मुनाफिक को कत्ल करने का खुद हुक्म दिया, फिर सालिम बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस मुनाफिक को कत्ल कर दिया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
इस बदबخت ने गाली नहीं दी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर को बहुत बड़े बड़े इत्तेहामात नहीं लगाए। अगर आप रवायत के अल्फाज पे गौर करें, तारीज़ का माना क्या है? इशारतन किनायतन किसी की जात पे हमला करना। तो जिस शख्स ने नबुव्वत की जात पे इशारों और किनायों में हमले किए, रकीक और बारीक बात की है, इसको भी नबुव्वत ने पसंद और बर्दाश्त नहीं किया। फिर हजूर अक्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लाइन शख्स के कत्ल का खुद हुक्म सादर फरमाया और नबुव्वत के फैसले की रोशनी में इस शख्स को कत्ल कर दिया गया। हदीस नंबर 6, ये हदीस मुबारक सही बुखारी जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 67, सही मुस्लिम जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 989, सही इबन हब्बान जिल्द नंबर 9 सफ़ा 34, मौता इमाम मालिक जिल्द नंबर 3 सफ़ा 62, मुसन्नफ़ इबन अबी शैबा जिल्द नंबर 14 सफ़ा नंबर 492, सुनन नसाई जिल्द नंबर 2 सफ़ा 302, शरह मानिल आसार जिल्द नंबर 3 सफ़ा 329 पर मौजूद है। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दखल मक्का ताम अल फतह, जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में फातह बन के दाखिल हुए, वाला रासिल मिगफर रसूल अकरम सल्लम के सर मुबारक पे खोद था, फलम्मा नज़ाहु जा रजुल, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खोद उतारा, एक शख्स आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और उसने अर्ज किया, इब्न खतल मुतअल्लिकुम बिअस्तार अलकाबा थे, या रसूल अल्लाह अब्दुल्ला बिन खतल काबा के पर्दों के साथ चिमटा हुआ है। फरमाए उख्तलू हो, इसको वहीं पर कत्ल कर दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शातिम और गुस्ताख और नबुव्वत की ज़ात पे अल्फाज में हमला करने वाले को हरम में भी जिंदा रहने का हक नहीं दिया। यूं कहा जाए कि नबुव्वत की ज़ात पे हमला करना इतना बड़ा जुर्म है कि इस मुजरिम को उस हरम में कि जिसकी घास काटने की इजाज़त तक नहीं, जहाँ परिंदे के शिकार तक की इजाज़त नहीं, गुस्ताख पैगंबर को वहाँ भी जिंदा रहने का कोई हक हासिल नहीं। और ये अब्दुल्ला बिन खतल इसका जुर्म क्या था? अलामा वाक़दी ने लिखा है, वकान यकूल शेरा यहजू फीह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका जुर्म ये था, ये अशआर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अलयासु बिल्ला शान अक़दस में नज़ेबा कलिमात कहता, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते ग्रामी के बारे में नामुनासिब जुमले कहा करता था, और इस जुर्म की वजह से हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बेईमान को हरमे काबा के अंदर हरमे काबा में कत्ल करवा दिया। हदीस नंबर 7, ये हदीस मुबारक मुस्तदरक हाकिम जिल 3 सफ़ा 674, अलमोजम लितबरानी जिल 19 सफ़ा 176, मारिफतुस सहाबा जिल्द 1 सफ़ा 425, मजमा ज़वाइद जिल्द 9 सफ़ा 654, सीरत इबन हिशाम जिल्द 5 सफ़ा 179, अलबिदाया बन नहाया जिल्द 4 सफ़ा 423 पर मौजूद है। हजरत मोहम्मद बिन इसहाक फरमाते हैं, लम्मा कदिम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलमदीना था मुनसरफन मिन ताइफ, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ताइफ से मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी मक्का मुकरमा के बाद जब ताइफ गए हैं और ताइफ से मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए, कतब बुजैर बिन ज़ुहैर बिन अबी सलमा इला अखी काब बिन ज़ुहैर बिन अबी सलमा युख़बिरुहु अन्न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कतल रिजालम बिमक्का फमन कान यहजूहु व मिम्मन कान यहजूहु व युज़ीहु, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ताइफ से मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो बुजैर बिन ज़ुहैर बिन अबी सलमा ने अपने भाई काब को इत्तला दी ख़त लिखे, चूँकि काब वो शख्स था कि जिसने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में नाज़ेबा कलिमात कहे थे। बुजैर ने इसको लिखा कि अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कतल रिजालम बिमक्का था मिम्मन कान यहजूहु व युज़ीहु, जो लोग मक्का मुकरमा में पैगंबर की ज़ात के बारे में नज़ेबा कलिमात कह के हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ा और तकलीफ़ देते थे, इन शख्सों को पैगंबर ने कत्ल करवा दिया है। व अन्नहु मन बक़िया मिन शुअरा क़ुरैश इबन ज़बारी व हुबैरा इब्न अबी वहब, लेकिन दो शख्स कुरैश मक्का के जो शायर थे उनमें इब्न ज़बारी और हुबैरा बिन अबी वहब, कद हरबू फ़िकुल्ल वजह,
इनका जिस तरह मुंह था वहीं दौड़े हैं, तो ये मक्का से भाग गए हैं, बकिया कत्ल हो गए और ये दो शायर वहाँ से दौड़े हैं। फ़इनकान लकफ़ी नफ्स का हाजतन फ़तिर इला रसूल सल्ला वसम, अगर तुम्हें अपनी जान बचानी है तो उड़कर पैगंबर की खिदमत में पहुँचो, यानी जल्दी जाओ। फ़इन्नहु ला यक्तुल अहदन जाअहु ताइबन, हुज़ूर की शान ये है अगर कोई तौबा करके पैगंबर की खिदमत में आ जाए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे शख्स को माफ़ कर दिया करते हैं। अगर तुम अपनी जान बचाना चाहते हो नबुवत की खिदमत में पहुँचो और तौबा करो। वइल्लम तफ़अल, और अगर तुम ये नहीं करना चाहते, फ़नजु बिनफ्सिका इला नजाइक, तो तुम अपनी जान बचाने की फ़िक्र करो, जैसे मुमकिन हो अपनी जान बचाओ। अब इस हदीस मुबारक से बात क्या साबित हुई? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा में पैगंबर की शान में नज़ेबा कलिमात कहने वाले अशख़ास को ख़ुद अल्लाह के पैगंबर ने कत्ल करवाया। मालूम हुआ जो पैगंबर की शान में गुस्ताखी करे ऐसे शख्स की सजा कत्ल है, और इसका फ़ैसला रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दिया है। मैं ग्रामी कदर सामीन एक बात कहना ज़रूरी समझूंगा, मुमकिन है इस हदीस मुबारक से बास को शुबा या बाज़ गलत फहमी हो। वो गलत फहमी क्या है? बल्कि ये गलत फहमी वो है कि जो जावेद अहमद गांधी ने डालने की कोशिश की है, उसने दावा क्या किया है? अगर कोई पैगंबर की तोहीन करता है और फिर तौबा कर लेता है तो शख्स की तौबा कबूल करनी चाहिए, उसको माफ़ कर देना चाहिए। हालांकि अहले सुन्नत वल जमात का मसला क्या है, तोहीन पैगंबर इतना बड़ा जुर्म है, अगर कोई शख्स तौबा भी करे तो दुनिया में उसकी तौबा कतन कबूल नहीं बल्कि उसको सजाअन कत्ल कर दिया जाएगा। जावेद अहमद गांधी ने नज़रिया दिया कि नहीं, अगर वह तौबा करे उसको माफ़ कर देना चाहिए। वो अपने मकाम पर आएंगे जो उसने दलाइल दी, उन दलाइल का जवाब क्या है। लेकिन इस हदीस मुबारक से बज़ाहिर क्या महसूस होता है कि बुजैर बिन जुहैर ने अपने बैकाब से कहा कि अगर तुम्हें अपनी जान बचानी है तो हुजूर की खिदमत में पहुँचो। क्यों? फ़इन्नहु ला यक्तुल अहदन जाअहु ताइबन, जो नबुवत की खिदमत में तौबा करके आ जाए तो ऐसे शख्स को हुजूर माफ़ी दे देते हैं। तो इससे क्या साबित हुआ कि अगर कोई शख्स नबुवत पे की ज़ात में नज़ेबा कलिमात कह दे और तौबा कर ले तो तौबा कबूल कर लेनी चाहिए। जब नबी पाक सल्लम तौबा कबूल करते हैं तो आप क्यों नहीं करते? मैं गिरामी कदर सामिनी गुजारिश करूँगा इस बात को अच्छी तरह समझें। वो फुकहा कि जिन्होंने बात वजाहत के साथ फरमाई है कि पैगम्बर सल्लम की ज़ात गिरामी पर नज़ेबा कलिमात कहना और जुमले कसना और हजूर अकरम सल्लम पर सबो शितम करना इतना बड़ा जुर्म है, अगर कोई बंदा तौबा करे तब भी उसकी तौबा को नहीं देखा जाएगा बल्कि हद्दन उस शख्स को कत्ल कर दिया जाएगा। वजह यह है कि इसने पैगंबर की ज़ात पे हमला करके, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात मुबारक पे हमला करके इस शख्स ने पैगंबर की ज़ात को तकलीफ़ दी है। तो जब अजाब पैगंबर को दी है तो नबी माफ़ करेंगे तो माफ़ होगा ना। इसलिए जिस तरह को शख्स किसी का माल छीने तो अगर ये तौबा कर भी ले तो जिसका माल छीना है जब तक वो माफ़ ना करे गुनाह माफ़ नहीं होता। अगर कोई शख्स कत्ल कर दे तो जब तक कातिल के वरासा जिनका हक था अगर वो माफ़ ना करें तो माफ़ नहीं होता। तो नबी को गाली देना, नबी को सबो शितम करना, पैगंबर के बारे में नज़ेबा कलिमात कहना, ये पैगंबर की तोहीन और नबुव्वत को तकलीफ़ देना है, इसलिए हक पैगंबर का है। तो नबुव्वत के दौर में अगर कोई शख्स आया है और पैगंबर ने अपना हक माफ़ कर दिया, नबी को तो इख्तियार है, लेकिन पैगंबर जब दुनिया से चले गए अब कोई हुजूर पर सबो शितम करे नज़ेबा कलिमा कहेगा तो हक पैगंबर का है। तो जब तक पैगंबर माफ़ न करें हमें माफ़ करने का कोई हक हासिल नहीं है। इसलिए मैं बात बड़ी वजाहत के साथ कहता हूँ, अपने मुकाम पर आएगा जब फुकहा के फतावाजात आएंगे या फुकहा के फैसले आएंगे, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो, पैगंबर माफ़ कर दें, यह नबुव्वत का इख्तियार है कि तकलीफ़ जो उनको दी है, लेकिन उम्मती को पैगंबर के हुकूक माफ़ करने का कोई हक हासिल नहीं। इसलिए हम इन दलाइल की रोशनी में इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि नबी करीम सल्लम की ज़ात बाबरकत के बारे में नज़ेबा कलिमा कहना कुफर है और इस काफिर की सजा कत्ल है। हदीस नंबर 8, ये हदीस मुबारक अलमोजम सगीर लितिबरानी जिल्द 1 सफ़ा 393 पर मौजूद, कन्जुल उमाल जिल्द 11 सफ़ा 531, इबन असाकिर जिल्द 38 सफ़ा 103, किताबुल फिरदौस जिल्द 3 सफ़ा 541 पर मौजूद है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ من سب الانبیاء قتل، کہ جو شخص انبیاء کو گالی دے اس کی سزا قتل ہے۔ حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام میں سے کسی پیغمبر پہ سب و شتم کرے یا ان کے علاوہ خاتم الانبیاء، امام الانبیاء، سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے بارے میں نزیبہ کلمہ کہے تو اس شخص کی سزا قتل ہے۔ گرامی قدر سامعین، میں نے آپ کی خدمت میں یہ 8 احادیث مبارکہ حوالہ جات کے ساتھ پیش کی ہیں کہ جس سے واضح لفظوں میں بغیر ابہام کی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ پیغمبر کی ذات کی توہین کرنا کفر بھی تھا، اور پیغمبر کی ذات کی توہین کرنا یہ اس کی سزا قتل بھی ہے۔ اور آپ نے ان واقعات کی روشنی میں دیکھا کہ کتنے وہ لوگ تھے جو کافر تھے، انہوں نے توہین کی ہے، ان کو بھی قتل کیا گیا۔ اس لیے یہ حکم صرف مسلمان کے لیے نہیں ہے، اگر مسلمان پیغمبر کی توہین کرے گا وہ توہین کرتے کافر ہو جائے گا، اور اگر کافر توہین کرے گا وہ مباح الدم ہو جائے گا۔ اللہ ہم سب کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت، پیغمبر کی حرمت اور پیغمبر کی ناموس کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ایسے تمام فتین قسم کے انسانوں سے محفوظ کر رکھے کہ جو دین اسلام کے بارے میں شبہات پیدا کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔